घर में नहीं, डेली बेसिस प्रोडक्ट के कामों अनबॉक्सिंग के लिए और शॉर्ट्स वीडियो छोटे-मोटे क्या है इस रिपेयर्स के वीडियो लिए ये में? 2 प्रोडक्ट आपके पास सबसे होने पहला चाहिए। सबसे पहले अगर आप ये वेल्डिंग के लीजिए, कामों के लिए बाहर जाते हो वेल्डिंग ना, तो मेटल। ये स्टील के इसको हीट लोहे के करके मंगवा लगाने लो। के इसे बाद बस मेल्ट करके लगाने से किसी भी वेल्डिंग के पूरे मेटल काम आप को इज़िली घर जोड़ पर कर सकते हैं, पाओगे। इट इज़ निकलवा के वेरी जोड़ ईज़ी टू सकते हैं। यूज़ एंड आपका हाथ भी खराब क्या नहीं होगा, बात हाथ है! पर घर कुछ पे नहीं करने के लगेगा। लिए सबसे इट इज़ मज़बूत और सुपर अच्छा ईज़ी एंड क्वालिटी सेफ टू चाहिए। यूज़ एंड ईज़िली घर पर काम हो नेक्स्ट जाएगा। इस फिर पाइप एक का 60 डिज़ाइन रुपीज़ वो का है, पाइप है जो ₹60 में मिल रहा है ईज़िली तो बहुत सबसे सस्ता ही फ्लेक्सिबल है, बेस्ट कोई हुआ। भी एरिया, कोई भी डायरेक्शन में जिस बेंड हो एरिया जाता में है। रोटेट घर कीजिए में उस कपड़े एरिया में साफ हो करने के जाएगा। लिए, गाड़ी चैनल साफ को करने के लिए, कुछ सब्सक्राइब भी कीजिए, साफ करने के कमेंट लिए ये सब करना चीज़ें मत नेसेसरी भूलिए।